चारों तरफ बिनोद ही बिनोद, आसमान में है बिनोद, बारिश हो रही है बिनोद, ठंडी ठंडी हवाएं हैं बिनोद, पेड़ पर तोते बैठे हैं बिनोद, हर पल बहती है नदी बिनोद, हर तरफ बिनोद ही बिनोद। आखिर ये बिनोद है कौन? हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। बिनोद एक यूट्यूबर है, उसे कोई मतलब नहीं कि वीडियो में क्या है। वो वीडियो के कमेंट में लिखता था बिनोद। एक बहुत अच्छे यूट्यूबर सैली पॉइंट, उन्होंने बिनोद को फ़नी कमेंट बताया, उसके बाद वायरल हो गया बिनोद। और आज की रेसिपी के सेलिब्रिटी है बिनोद। तो इसी के साथ संडे स्पेशल वीडियो को हम शुरू करते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करे
और बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो मेरी नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी चावल के आटे के केसर मोदक। तो मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। कीप स्माइलिंग, स्टे हेल्दी।